दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे बार बार छींक आने से बचने के घरेलू उपायों के बारे में। अगर आप सुबह सुबह उठते हैं और छींकना शुरू कर देते हैं और आप चाहते हैं कि आपको इससे जल्दी ही छुटकारा मिल जाए, तो इसीलिए आप कुछ घरेलू उपचार कर सकते हैं। पहला उपाय है अदरक। छींक की बीमारी का सबसे सही उपचार है अदरक। इसे आप चाय में डालकर या इसका पाउडर बनाकर गुड़ के साथ भी ले सकते हैं। दूसरा उपाय लहसुन। लहसुन एंटीबैक्टीरियल होता है और आप थोड़े से लहसुन को पीस करके उसे पानी में डाल करके उबाल लें। अब पानी में से लहसुन छान लें और पानी को पी लें। इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। दालचीनी। दालचीनी में एंटीवायरल गुण होते हैं। आप एक चुटकी दालचीनी पाउडर को शहद में डालकर पिएं। यह छींक और जुकाम का काफ़ी असरदार उपचार है। यूकेलिप्टस का तेल। आप खौलते पानी में इस तेल की कुछ बूंदें डालें और इसके भाप को लें। इससे छींक और बंद नाक में काफ़ी आराम मिलेगा। काली मिर्च। अगर आप आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर को गुनगुने पानी के साथ लें, इससे जुकाम और छींक से आपको तुरंत ही आराम महसूस होगा। सौंफ की चाय। सौंफ में एंटीवायरल और एंटीबायोटिक गुण होते हैं। सौंफ की चाय पीने से छींक में आपको काफ़ी आराम मिलता है। हींग। अगर आपको लगातार छींक आ रही है तो थोड़ा सा हींग लेकर इसे सूंघें। इससे छींक में आपको काफ़ी आराम मिलेगा। पान का पत्ता। आपको 1 चम्मच पान के पत्ते का जूस पीना है। इससे लगातार होने वाली छींकें रुक जाएंगी। अजवाइन। पानी उबालकर उसमें 1 चम्मच अजवाइन डालें। अब इसे छानकर इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर इसे पी लें। इससे आपको छींक में काफ़ी आराम मिलेगा। इसी तरह और भी हेल्दी और ब्यूटी टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें।